हरे सिंह दिनकर। कौन है अंकुश, इसे मैं भी नहीं पहचानता हूँ, पर सरोवर के किनारे कंठ में जो जल रहा है, उस तिरसा उस वेदना को जानता हूँ। सिंधु सा उद्दाम अपरंपार, मेरा बल कहाँ है। गूंजता जिस शक्ति का सर्वत्र जय जयकार, उस अटल संकल्प का संबल कहाँ है। कवि पुरुरुआ के बारे में कह रहा है। कौन है अंकुश, इसे मैं भी नहीं पहचानता हूँ। पुरुरुआ कह रहा है कि मुझ पर कौन अंकुश लगाए हुए है, जो मैं इसे नहीं पहचान पा रहा हूँ। पर सरोवर के किनारे कंठ में जो जल रहा है, लेकिन मैं तालाब के किनारे हूँ, लेकिन मेरा कंठ या गला जल रहा है। उस तिरसा उस वेदना को जानता हूँ, उस प्यास और उस पीड़ा को मैं जान रहा हूँ। सिंधु सा उद्दाम अपरंपार, मेरा बल कहाँ है। गूंजता जिस शक्ति का सर्वत्र जय जयकार, उस अटल संकल्प का संबल कहाँ है। जो मेरी शक्ति थी सिंधु सा उद्दाम, सागर के समान, जो मैं हमेशा उछलता रहता था। अपरंपार, मेरा बल कहाँ है। वह अपरंपार मेरी शक्ति कहाँ है। गूंजता जिस शक्ति का सर्वत्र जय जयकार, जिसकी शक्ति चारों तरफ गूंजती रहती थी और जय जयकार होता था, उस अटल संकल्प का संबल कहाँ है। वह जो मैं अटल संकल्प लेता था, उस शक्ति का संबल कहाँ चला गया है। यह शिला सावच है, चट्टान सी मेरी भुजाएं, सूर्य के आलोक से दीपित समुन्नत भाल, मेरे प्राण का सागर अगम उताल उच्छल है। यह मेरा वक्ष स्थल जो है शिला के समान है। ये चट्टान सी मेरी भुजाएं, और चट्टान के समान मेरी दोनों भुजाएं हैं। सूर्य के आलोक से दिव्य समुन्नत भाल, जिस प्रकार सूर्य का प्रकाश चारों तरफ प्रकाशित होता है और भाल के समान चमकता रहता है, उसी प्रकार मेरा मेरा प्रकाश फैला रहता है। मेरे प्राण का सागर अगम उताल उछल है। मेरे प्राणों का जिस प्रकार सागर अगम है, अगोचर है, उताल है और उछल है, उसी प्रकार मेरा प्राण भी है। सामने टिकते नहीं वनराज पर्वत डोलते हैं, कांपता है कुंडली मारे समय का व्याल, मेरी बाह में मारुत गरुड़ गजराज का बल है। मेरे सामने वनों के राजा सिंह भी नहीं टिकते हैं और पर्वत डोलते रहते हैं। कांपता है कुंडली मारे स्वयं का बाल, और सांप जो है, सर्पों का राजा जो है नागराज, कुंडली मारकर मुझे देखकर कांपता रहता है। मेरी बाह में मारुत गरुड़ गजराज का बल है। मेरी बाहों में मारुत गरुड़ और हाथियों का शक्ति है या बल है। मृत्यमानों की मृत्यमानों की विजय का तूर हूँ मैं, उर्वशी अपने समय का शूर हूँ मैं। पुररुआ उर्वशी से कह रहा है, मृत्यमानों की विजय, सारे मनुष्यों की विजय का तूर हूँ मैं, सूर्य मैं हूँ। उर्वशी अपने समय का सूर्य हूँ मैं। हे उर्वशी, मैं अपने समय का सूर्य हूँ। जिस प्रकार सूर्य चारों तरफ चमकता है, उसी प्रकार मैं भी चमकता रहता हूँ। अंधतम के भाल पर पावक जलाता हूँ, बादलों के शीश पर सेंदन चलाता हूँ। जहाँ अंधकार फैला हुआ है, उस पर मैं अपने भाल से उस पर अग्नि को जला देता हूँ। बादलों के शीश पर सेंदन चलाता हूँ, बादलों के सिरों पर मैं इस तलवार या कृपाण को चला देता हूँ। पर न जाने बात क्या है, इंद्र का आयुष पुरुष जो झेल सकता है, सिंह से बाहें मिलाकर खेल सकता है। लेकिन पता नहीं क्या हो गया है कि जो इंद्र के धनुष को भी पुरुष के समान झेल सकता था, सिर से बाहें मिलाकर खेल सकता था, सिंह से अपने बाहों को मिलाकर जो उनसे युद्ध कर सकता था, फूल के आगे वही असहाय हो जाता है, शक्ति के रहते हुए निर्भय हो जाता है। फूल के आगे फूल के समान फूल के समान नारी के सामने वह असहाय हो जाता है, शक्ति के रहते हुए भी वह बिना उपाय के हो जाता है। विद हो जाता है सहज बंकिम नयन के बाण से, जीत लेती रूप सी नारी उसे मुस्कान से। विध जाता उसका जो नेत्र है, उसके बंकिम नेत्र को या तिरछी नेत्रों को देखकर वह उसका बाण गिर जाता है। जीत लेती रूप सी नारी उसे मुस्कान से, अपनी तिरछी मुस्कान से वह नारी पुररुआ को जीत लेती है।
उर्वशी, पर क्या बोलूं क्या कहूँ, भ्रांत यह देव बाहो, मनोदेश की वायु व्यग्र व्याकुल चंचल, अवचेत प्राण की प्रभा, चेतना के जल में मैं रूप रंग रस गंध पूर्ण साकार कमल। उर्वशी पूर्वा से कह रही है, पर क्या बोलूं क्या कहूँ, मैं क्या बोलूं और क्या कहूँ, भ्रांत यह देह भाव, यह शरीर जो मेरा है यह भ्रांति से युक्त है। मैं मनोदेश की वायु व्यग्र व्याकुल चंचल, मैं अपने देश की वायु हूँ, व्यग्र व्याकुल और चंचलता से युक्त हूँ। अवचेत प्राण की प्रभा, चेतना के जल में मैं बिना, जिनके प्राणों में चेतना नहीं रहती उस प्रभा को मैं जलाने के लिए आई हूँ। चेतना के जल में जिसमें चेतना नहीं उसमें मैं जल छिड़कने आई हूँ। मैं रूप रंग रस गंध पूर्ण साकार कमल, मैं रूप रंग रस सुगंध से युक्त साकार कमल के समान हूँ। मैं नहीं सिंधु की सुता, तला तल अतल बितल पाताल छोड़, नाले समुद्र को फोड़, शुभ झलमल फेना सुख में प्रदीप, नाचती उर्मियों के सिर पर मैं नहीं महातल से निकली। ना तो मैं सिंध की पुत्री हूँ, तला तल अतल बितल पाताल छोड़, तला तल अतल पृथ्वी लोक और भूलोक आदि को छोड़कर मैं नाले समुद्र को फोड़ शुभ्र, मैं नाले समुद्र अर्थात नाले और समुद्र को भी फोड़कर शुभ्र झलमल श्वेत झलमलाते हुए फेना सुख से प्रदीप, मैं फेन से युक्त प्रदीप्त करती हूँ या उज्ज्वलता को करती हुई नाचती है उर्मुओं के सिर पर, मैं लोगों के सिरों पर हमेशा नाचती रहती हूँ। मैं नहीं महातल से निकली, मैं उस महापृथ्वी से नहीं निकली हूँ। मैं नहीं गगन की लता तारकों में पुलकिता फूलती हुई, मैं नहीं व्योमपुर की बाला विधु की तनया चंद्रिका संग, पूर्णिमा सिंध की परम उज्जवल आभा तरंग, मैं नहीं किरण के तारों पर झूलती हुई भू पर उतरी। उर्वशी कह रही है, मैं नहीं गगन की लता, ना मैं आकाश की लता हूँ, तारकों में पुलकिता फूलती हूँ, मैं उन ताराओं के बीच में प्रसन्न होती हुई खिलती हुई चलती रहती हूँ। मैं नहीं व्योमपुर की बाला विंध्य की तनया चंद्रिका संग, ना मैं आकाशपुर की बाला हूँ विध की तनया, और ना मैं विध की तनया, ना ब्रह्मा की पुत्री हूँ चंद्रिका संग, ना चंद्रमा, और मैं चांद के संग पूर्ण सिंध की परम उज्जवल आभा तरंग, जिस प्रकार पूर्णिमा के दिन चारों तरफ उजाला रहता है उसी प्रकार मैं सिंध के समान परम उज्जवल को आभा और तरंग से युक्त रहती हूँ। मैं नहीं किरण के तारों पर झूलती हुई ध्रुव पर उतरी, मैं ना तो सूर्य की किरणों के ऊपर ना चंद्रमा के तारों पर झूलती हुई मैं इस पृथ्वी तल पर उतर पड़ी हूँ। मैं मैं नाम गोत्र से रहित पुष्प अंबर से उड़ती हुई मुक्त आनंद सिखाइत वृत्तहीन सौंदर्य चेतना की तरंग, सुर नर किन्नर गंधर्व नहीं प्रिय, मैं केवल अप्सरा। उर्वशी कहे, मेरा ना तो नाम है ना कोई गोत्र है, ना मैं फूल से युक्त हूँ। अंबर उड़ती हुई मुक्त आनंद शिखा, मैं आकाश में उड़ती हुई मुक्त मुक्त आनंद से शिखाओं या चोटियों के समान इतवृत्तहीन, मैं कभी इतवृत्तहीन हो जाती हूँ। सौंदर्य चेतना की तरंग मेरे हृदय में हमेशा सौंदर्य चेतना लहरों के समान, सुर नर किन्नर गंधर्व नहीं, देवता मनुष्य किन्नर गंधर्व सभी मैं कुछ भी नहीं हूँ प्रिय, मैं केवल अप्सरा है प्रिय, मैं केवल एक अप्सरा हूँ। विश्व नर के अतिरिक्त इच्छा सागर से समुद्र भूत, मैं संसार के मनुष्यों को अतिरिक्त इच्छा को दूर करने के लिए सागर से समुद्र भूत, सागर और समुद्र से नहीं निकली हूँ। जन जन के मन की मधुर बही, प्रत्येक हृदय की उजियाली, नारी की मैं कल्पना चरम चरम, नर के मन में बसने वाली, विषधर के फल पर अमृतवर्ती, उद्दत अदम प्रवर बल पर रूप अंकुश क्षीण मिलाता, मैं लोगों के हृदय की मधुर गत के द्वारा प्रत्येक हृदय की उजाली, प्रत्येक हृदय पर उजाली रहती हूँ या प्रसन्न रहती हूँ। नारी की मैं कल्पना चरम, नर के मन में बसने वाली, मैं नारी की केवल कल्पना करती हूँ और चरम बहुत प्राचीन मनुष्यों के हृदय में मैं हमेशा बसती रहती हूँ। विषधर के फल पर अमृतवर्ती, जो विषधर है सांपों के विषयों पर भी मैं उनके फलों पर अमृत के रूप में नाचती रहती हूँ। उदत अदम प्रवर बल, उदत अदम
अने अदम बराबर बल पर या बराबर शक्ति से भी रूप या अंकुश रूपों पर अंकुश रखने वाली छीड़ मिलार तार, जो मिलार तारों को छीड़ करती हुई मैं आगे बढ़ती जाती हूँ। मेरे समुख नत हो रहते गजराज मत, तेसरी सर्वभव साधल शार्दुल भूल निज हिंस भाव, गृह मृग समान निर्विष अहिंस बनकर जीते। मेरे सामने आते ही गजराज हाथी भी मदमस्त हो जाते हैं। केसरी सरब शार्दुल भूल निज हिंसा भाव, सिंह सिंह बाघ सियार सभी अपने हिंसा भाव को त्याग कर गृह मृग समान निर्विष अहिंस बनकर जीते। घर के समान हिरण भी समान होकर अहिंसा को त्याग कर जीते रहते हैं। मेरी भू स्मृत को देख चकित विस्मित विभोर, सूरमा निमिष खोले अवाक रह जाते हैं। सलत हो जाता स्वयं से सृजनी का कसाव, सशस्त्र करों से धनुष बाण गिर जाते हैं। कामना बही की शिखा मुक्त में अमृत। मेरी भू स्मृति को, मेरी पृथ्वी पर स्मृति को देखकर लोग चकित हो जाते हैं, विस्मित हो आश्चर्यचकित होकर विभोर हो जाते हैं। सूरमा निमिष खोले अवाक रह जाते हैं। वीर लोग अपनी कृपाण को खोले अवाक रह जाते हैं, देखते रह जाते हैं। सलत हो जाता स्वयंभव सिंगनी का कषा, उनके कमर में जो कृपाण लगा रहता है वह स्वयं ही उसका कसाव ढीला हो जाता है। सशस्त्र करों से धनुष बाण गिर जाते हैं, उनके हाथों से धनुष बाण पृथ्वी पर गिर जाते हैं। कामना बही की शिखा मुक्त मैं अनुरोध, मैं कामना की इच्छा को पूर्ण करने के लिए इस शिखा से मुक्त मैं अनुरुद्ध होकर इधर उधर विचरती रहती हूँ। मैं अप्रतिम, मैं दुर्विकार, मैं सदा घूमती फिरती हूँ। मैं आपृत रूप से कठिन व्यक्तियों से युक्त होकर सदा या हमेशा इधर उधर घूमती फिरती हूँ। पवन आंदोलित वारित तरंग पर समासीन निहार आवरण में अंबर के यार पार उड़ते मेघों की दौड़ बाहुओं में भरती स्वप्नों की प्रतिमाओं का आलिंगन करती। हवा से युक्त होकर बादलों के तरंगों पर मैं समासीन हो जाती हूँ। निहार आवरण, जहाँ नीला आवरण लगा रहता है, आकाश के मैं आर पार निकल जाती हूँ। उड़ते मेघों की दौड़ बाहुओं में भरती, जो बादल इधर उधर उमड़ते हुए दौड़ते रहते हैं, उनको दौड़कर मैं अपने बाहों में भर लेती हूँ। स्वप्नों की प्रतिमाओं का आलिंगन करती, अनेकों प्रकार के स्वप्नों की प्रतिमाओं का मैं बार बार आलिंगन करती रहती हूँ। विस्तीर्ण सिंध के बीच शून्य एकांत दीप यह मेरा, इस विस्तीर्ण फैले हुए सिंध के बीच में शून्य मेरा एक छोटा सा दीप है और यही मेरा हृदय है। देवालय में देवता नहीं केवल मैं हूँ, मेरी प्रतिमा को घेर उठ रही अगुण गणन, बज रहा अर्चना से मेरा नूपुर। उर्वशी कह रही है, देवालों में देवता नहीं, मंदिरों में नहीं देवता नहीं, केवल मैं हूँ। मेरी प्रतिमा को घेर उठ रही अगुर सिंध, मेरी प्रतिमा को घेर कर चारों तरफ से सुगंध युक्त सभी लोग सुगंधित हो जाते हैं। बज रहा अर्चना में मेरा नूपुर, जो चारों तरफ अर्चना में पूजा में बजता है वह मेरा नूपुर बजता रहता है या मेरा पायल बजता रहता है। भूनभ का सब संगीत नाद मेरे निश्चिम प्रलय का है, सारी कविता का जयगान एक मेरी त्रैलोक विजय का है। आकाश और पृथ्वी पर सभी में जो संगीत का आवाज फैल रहा है वह निश्चिम प्रलय का है, वह मेरी हृदय का निश्चिम प्रलय है। सारी कविता का जयगान करते हुए यह मैं तीनों लोक पर विजय को प्राप्त कर रही हूँ। कवि कह रहा कि उर्वशी और पुरुरवा एक दूसरे से मिलकर बात कर रहे हैं। इसमें अनेकों प्रकार के अलंकार प्रयोग किए हैं, जिसमें श्रृंगार रस और वीर रस का सुंदर परिपाक हुआ है। कहीं कहीं रौद्र रस और जनमानस की व्यथा को चित्रण किया गया है। अनेक प्रकार के छंदों का भी वर्णन किया गया है।